हेलो फ्रेंड, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बहुत ही कॉमन मिसकंसेप्शन के बारे में। ये मिसकंसेप्शन क्या है कि वेंटिलेटर पे एक बार पेशेंट जाने के बाद फिर वापस नहीं आता, लेकिन ये गलत फहमी है। लोगों में गलत फहमी है। वेंटिलेटर क्या है? ये टेम्प्रोरी लंग्स के फंक्शन को चलाता है। अगर लंग्स सिक हो जाता है, हम सांस नहीं ले पाते, कोई पेशेंट सांस नहीं ले पाता है, तो उसको वेंटिलेटर पर रखा जाता है। फिर उसका इलाज करने के बाद, वो क्लिनिकल स्टेबल होने के बाद उसको वेंटिलेटर हटा लिया जाता है। बहुत सारा एनेस्थीसिया देने के बाद, जनरल एनेस्थीसिया देने, पेशेंट बेहोशी के हालत में वेंटिलेटर पर रहता है, लेकिन जब होश में आता है तो फिर हटा दिया जाता है। कुछ पेशेंट में जो बहुत सिक है, कैंसर के पेशेंट है, हार्ट के पेशेंट है, उनमें वेंटिलेटर देने के बाद कभी कभी उनमें डेथ भी हो सकता है। थैंक यू।